Today, actually, CSA has grown taller and stronger with the support and efforts of all these wonderful people over here. Thank you, everyone. That's how the journey started. It's been 11 years. Our focus is around how do you achieve holistic rehabilitation? How do you make a difference to the life of a child? You have all seen their tremendous efforts. And now I invite Mr. Sandeep Sapparkar on stage to say a few words about his support. So I think first of all, big hand for you guys. Thank you for all the encouragement for everyone. And to train them was a very easy job. No, don't laugh, I'm serious about it. It's very easy. I just had to send a few of my team members to their place. And they were very gracious enough to give their time. And let me tell you that each one of them here did not say, kaam hai, office hai, nahi aa sakta hun, this, nothing. Time was given, they were there, and they gave all that they had. You see that today. Right? Yeah. I would like you to keep your claps going. I clap for my instructors who gave their time to train them. Let me invite on stage Jayesh. Demo phase which he did for Hrithik Roshan. And we all want to see that, right? Yeah. Come on, Jayesh. Thoda piche ho jao. My next team member who was also been helping Sony and Vinayak here, please welcome Zenon. You just saw him dance. And Pratik, who even did the music apart from choreography. Pratik. And the beautiful Ritika, which we also saw dance just now. Ritika, please. Any institute is nothing without the people, and these four wonderful dancers have been always helping us and always supporting CSA. Thank you so much, everyone, for your time. It was fantastic. Thank you. Thank you. I've been a part of CSA for the past 5 years now, and I think these 5 years have been a big, long, wonderful journey. I have seen everyone here, right from Mrs. Dasgupta to the lovely dancers you saw just now who are supporters of CSA, been doing everything only for one reason, and that reason is love. Today we have wonderful friends, it's because of love that we have with them. We even have pets at home, it's because of love that we have with them. I think love is what makes us survive, love is what brings you all here as well. Am I right? I only hear a few yes. Thank you. So I think my association with CSA has all been because of the love. I know I was asked to be a part of CSA as a cause ambassador because of my professional work that I do, but probably if I was not a choreographer, I also would have been sitting right here with you guys because I feel that we need to support children in every possible way. Har bachche ko ek ghar chahiye, ek family chahiye, khandan chahiye jo aapko dekh sake, aage bada sake, sikha sake. And CSA does just that. Loving people, spreading awareness through love, helping them because of love. And we need your love, we need your support, not just with the money that you have, but even in the heart that you have. I think if you just give us that, that's more than enough in life. I have seen with my personal life,
I have adopted my son a few years back. Today he's 9 years old. And when I adopted him, I was not married then. And you know how difficult it is to look after a small baby who will ask 10,000 questions and you are busy with your lives and she's saying yes, yes. It was very tough for me. But I think only that kept going was the love. So I would just before going to say thank you once again for showing that love. And please keep supporting CSA with your affection, with your kindness in all possible ways, and that's what we need. Thank you. नवंबर 2002 में चालू किया था और उसमें थॉट ये था कि इतने बच्चे हैं, ठीक है, उनका जो बेटर केयर, बेटर रिहैबिलिटेशन, मोर अडॉप्शंस, जो बच्चे ऑर्फनेजेस में हैं उनको बेटर हेल्थ, हाइजीन, न्यूट्रिशन, एजुकेशन, वोकेशनल ट्रेनिंग, उनका ठीक तरह से देखभाल, वो हम कैसे उसमें सहायता कर सकें। तो CSA का मतलब कैटलिस्ट। कैटलिस्ट में हम जो अभी 55 ऑर्फनेजेस और इंस्टीट्यूशंस के साथ काम करते हैं, गवर्नमेंट एजेंसीज़ के साथ काम करते हैं, और उन सब के लिए, उन सब के साथ काम करके हम कैसे उन बच्चों की बेहतर देखभाल हो, बेहतर उनका, जैसे जब वो बड़े हों तो वो उनका अच्छी तरह फ्यूचर हो, उसके लिए हम लोगों ने काम किया है। तो अभी हम 4 स्टेट्स में, महाराष्ट्र, मध्य प्रदेश, गोवा और उड़ीसा, 4 स्टेट्स में हम काम कर रहे हैं, और 2500 से ज़्यादा बच्चों के साथ हम उनकी उनके लाइफ में थोड़ा सा डिफरेंस डालने की कोशिश कर रहे हैं। ये जो CSA हमने शुरू किया, मैं अपनी शिबानी से बोलता हूँ, हमने कैसे शुरू किया वो बताएंगे आपको। हमने एक साथ, मैं और जो मेरे फैमिली है, हमने 2 बच्चों को एक्चुअली अडॉप्ट किया है और हम अडॉप्टिव पेरेंट्स हैं। तो हमें ये जो अनुभव था वो बहुत ही सुखमय और अच्छा अनुभव रहा हमारा। तो हम चाहते थे कि ये अनुभव और कपल्स को मिले और जिनके फैमिलीज़ में बच्चे नहीं हो उनको मिले, तो इसीलिए हमने CSA की शुरुआत की है। आज का जो प्रोग्राम था उसका क्या एम था, किस तरह से आपने लोगों को एम दिया? आज का ये एम है कि जो काम हमने शुरुआत की है वो और लोगों को आगे बढ़ाने के लिए उत्साहित करे, उनसे ना ही फंड्स मांगे बट वॉलंटियर सपोर्ट मांगे, उनके टाइम से या जो भी हो सके उनसे। तो ये इच्छा है कि CSA आगे जाके ना कि 6,000-10,000 बच्चों को हेल्प करे, बल्कि जो मिलियंस ऑफ बच्चे हैं ऑर्फनेजेस में उन सबको हेल्प करे। ये पेंटिंग्स एक्चुअली हमें एक आर्ट गैलरी 3 ब्लाइंड माइस और बाया डिज़ाइन ने कोऑर्डिनेट करके दिया है। तो ये हम ऑक्शन करेंगे और इस ऑक्शन का जो बेनिफिट्स होगा वो CSA को जाएगा और उससे बच्चों को लाभ होगा। और मिस्टर संदीप सुपारकर हमारे साथ है, उन्होंने ये डांस प्रोग्राम किया है, उनके साथ जो कपल्स सीखे हैं वो एक्चुअली प्लेजेस करेंगे और इस तरह से हम फंड्स रेज करना चाहते हैं। तो मैं चाहूँगा आपकी, संदीप, आपसे 2 बात कहें इसके बारे में। 6-7 साल हो गए आप CSA से जुड़े हुए, कैसा एक्सपीरियंस रहा? और आज का तो कुछ जवाब ही नहीं। CSA को 11 साल हो गए, मुझे CSA का पार्ट हुए 5 साल हो गए, ये मेरा 5वां साल है। और CSA एक ऐसी ऑर्गेनाइजेशन है जो सब कुछ जो करती है दिल से करती है, और आज का जो इवेंट है वो भी वैसा ही रहा, सब ने दिल से नाचा। प्रोफेशनल डांसर्स कोई नहीं है, सब सपोर्टर्स हैं CSA के। तो हम लोग जैसे फैमिली होती है साथ में, जब शादी होती है तो सब एक साथ नाचते हैं, गाते हैं, सेलिब्रेट करते हैं, वही हुआ आज भी। सब ने एक साथ मिलकर के, प्यार से एक साथ मिलकर के CSA को सपोर्ट किया है, और हमारा एम यही है कि सब लोग साथ में आएँ और एक साथ जुड़ करके हेल्प करें बच्चों को। हमारे बच्चे हमारे कंट्री का फ्यूचर है, और अगर हमारे फ्यूचर हम सिक्योर करना चाहते हैं तो हमें बच्चों के साथ में काम ज़रूर करना पड़ेगा, और CSA यही करता है।
उनको हर तरह की न्यूट्रिशन दो है, खाना हो गया या कुछ सिखाना पढ़ाना हो गया, हेल्थ की प्रॉब्लम हो गई, वो सब देखने के लिए CSA काम करता है। तो एक ओवरऑल डेवलपमेंट जो होती है बच्चों की वो CSA के थ्रू हो सकती है। सो प्लीज़ आगे आइए, हम सबको सपोर्ट करिए। एज अ कॉज एम्बेसडर मैं यही बोलना चाहूँगा। परफॉर्मेंस की बात करें, काफ़ी बार हमने देखा, लेकिन आज का कुछ अलग ही अंदाज था, कुछ अलग ही उसमें जलवा था। आई थिंक जहाँ भी परफॉर्मेंस हम लोग अपना मन लगा करके अपना पूरा जज्बा लगा करते हैं ना, वही परफॉर्मेंस सबसे अच्छा होता है। ट्रेनिंग ना हो आपके पास में, कुछ भी अगर डांस की कोई क्वालिफिकेशन ना हो, फिर भी अगर आप दिल से नाचोगे ना तो और दिल तक पहुंच जाता है। आई थिंक वही हुआ है आज यहाँ पर। ये सब बड़े बड़े लोग हैं जिनके पास शायद काफ़ी समय नहीं होता अपने आप के लिए भी, उन्होंने समय निकाला है कि भाई हम डांस करेंगे क्योंकि हम इस चैरिटी को सपोर्ट करना चाहते हैं। पेंटिंग के बारे में क्या कहना चाहें, काफ़ी खूबसूरत है और सबने अपनी तरफ से, जैसे कहते हैं ना आर्टिस्ट जो होते हैं उनके पास बड़ा दिल होता है, वो सब कुछ दिल से करते हैं। पेंटर्स ने अपनी पेंटिंग्स दी हैं, स्कल्पचर्स ने अपने लोगों ने जो सब्जे बनाते हैं उन्होंने अपने स्कल्पचर्स दिए हैं, हर किसी ने जो अपना बेस्ट कर सके। हम डांसर ने अपना डांस दिया है, हर किसी ने अपना जो टैलेंट है वो प्यार से दिया है और आई होप आप सबको पसंद आया। थैंक यू सर। एक क्वेश्चन, आज शाहरुख खान जी का बर्थडे है, क्या विश करना चाहते हैं? वेल CSA की तरफ से मैं बोलूँगा शाहरुख खान, वेरी वेरी हैप्पी बर्थडे टू यू एंड मे यू लिव मैनी ईयर्स, और आपके साथ में आप बॉलीवुड को भी आगे ले जाइए। वैसे ही हम बहुत आगे जा चुके हैं और आपके थ्रू हम और आगे जा सकते हैं। थैंक यू। आई एम वेरी हैप्पी टू डिस्कवर CSA दिस आफ्टरनून। आई थिंक द अडॉप्शन इज अ ब्यूटीफुल थिंग फॉर द इंडियन चिल्ड्रन एंड आई एम वेरी प्राउड टू हेल्प जस्ट अ लिटल CSA. And I am very happy to watch the CSA show this afternoon by the best ambassador and the best choreographer, Sandeep Soparkar. Thank you. Thank you, sir.